हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है तनुश्री इलेक्ट्रॉनिक्स में। तो दोस्तों मेरे पास ब्लूफूंग का स्टीरियो आया है। देखिए, ये ब्लूफूंग कंपनी का है, मेड इन चाइना। ठीक है, इसमें देखिए ये ब्लूटूथ सिस्टम नहीं होता है, ये पुराना सिस्टम होता है। तो इसमें दिक्कत है, इसमें कोई ऑडियो नहीं है, लेकिन स्टीरियो हमारा चल रहा है। ठीक है, तो इसमें क्या दिक्कत है और इसका जो क्या फॉल्ट है इसमें, हम कैसे चेक करेंगे, वो हम आपको बताएंगे। ठीक है, तो मैं पहले जो है इसमें 12 वोल्ट का सप्लाई दूंगा और एक स्पीकर कनेक्शन लगाऊंगा और देखेंगे और हम ये चल रहा है या मतलब बंद है या साउंड वगैरह है या नहीं। कस्टमर ने बोला था इसमें ऑडियो नहीं है, लेकिन ये स्टीरियो हमारा चलता है लेकिन ऑडियो नहीं है। तो देखिए इसमें किस तरह का प्रॉब्लम हो सकता है और इसमें किस आईसी में प्रॉब्लम हो सकता है। इसमें हमारा इनपुट में प्रॉब्लम है या आउटपुट आईसी में प्रॉब्लम है, वो हमको फाइंड करना होगा। और कैसे फाइंड करते हैं, एकदम ईजी तरीके से हम आपको बताएंगे। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों देखिए, हमने 12 वोल्ट का सप्लाई ले लिया है। ठीक है, यहाँ पे हम 12 वोल्ट का सप्लाई कनेक्शन कर देते हैं। ये हमने इस पे एसी लगा दिया। तो इसमें देखते हैं 12 वोल्ट सप्लाई आ रहा है या नहीं, क्योंकि हमें देखिए ज़रूरी होता है यहाँ पे 12 वोल्ट आ रहा है या नहीं, क्योंकि कभी कभी जो एडोप्टर है वो हमारा ख़राब होकर पड़ा रहता है। हमको जो है बहुत माथापच्ची करना पड़ता है। तो देखिए 12 वोल्ट सप्लाई हमारा आ चुका है, तो इसमें हम सप्लाई देंगे और इसमें एक स्पीकर लगा करके, पेन ड्राइव लगा करके इसको चला के देखेंगे इसमें वॉल्यूम वगैरह, साउंड वगैरह होता है या नहीं, ऑडियो इसमें है या नहीं। देखते रहिए। ये हमने 12 वोल्ट का सप्लाई इधर दे दिया है। ठीक है, ये हमारा ये हमारा जो 8 कनेक्शन है, ये हमारा स्पीकर कनेक्शन है। तो यहाँ पे हम एक स्पीकर लगा के इसका साउंड सुनाते हैं आपको, इसमें साउंड वगैरह है या नहीं। ये हमने स्पीकर कनेक्शन इधर ले लिया है। ये देखिए, स्पीकर कनेक्शन हमने इधर दे दिया। ठीक है, तो अभी हम देखते हैं स्टीरियो हमारा ऑन हुआ या नहीं। स्टीरियो हमारा अभी तक ऑन नहीं हुआ, तो इसमें पावर ऑन करते हैं। देखिए, पावर ऑन हो गया। तो यहाँ पे अभी एफएम मोड में है। तो अभी जो है वॉल्यूम इंक्रीज करेंगे, बढ़ाएंगे। देखिए, कोई इसमें साउंड वगैरह कुछ नहीं है। तो इसमें अगर साउंड नहीं है तो हमको किस तरह से मेन आईसी और जो है इसका जो है प्री एम्पलीफायर आईसी, जो प्री एम्पलीफायर आईसी होता है, वो प्री एम्पलीफायर सेक्शन में गड़बड़ है या मेन आईसी में प्रॉब्लम है। तो हमको कैसे पता चलेगा, तो पहले स्टीरियो को हम खोलते हैं। ये हमने खोल लिया, ये निकल चुका है। देखिए किस तरह का इसमें बोर्ड लगा हुआ है, इस तरह का बोर्ड इधर लगा हुआ है। तो प्री एम्पलीफायर सेक्शन हमारा होता है, ये जो हमारा इक्वलाइजर आईसी है। और ये हमारा जो है, जो मेमोरी को पूरी डिस्प्ले को चलाता है, ये वाला आईसी। ठीक है, ये वाला जो सेक्शन है इस तरफ का, ये हमारा प्री एम्पलीफायर सेक्शन है। ठीक है, और ये हमारा जो है आउटपुट सेक्शन है। तो हमें जो है स्पीकर कनेक्शन हमें, तो हमने तो लगा दिया। देखिए, ये 2 स्पीकर कनेक्शन हमने लगा दिया। यहाँ पे देखिए स्पीकर इधर हमने लगा दिया है। तो अगर ये हमारा स्टीरियो अगर चल रहा है तो आउटपुट आउटपुट क्यों नहीं निकल रहा है। तो यहाँ पे हमको जो है पहले इसका म्यूट वोल्टेज चेक करना है, इस आईसी में म्यूट वोल्टेज वगैरह आ रहा है या नहीं, पहले हमको वो देखना है। तो ये वाला हो गया हमारा म्यूट वोल्ट। ठीक है, और इस तरफ हो गया हमारा स्टैंड बाई वोल्टेज। देखिए 3.1 वोल्ट है। जब भी हम स्टैंड बाई बंद करते हैं तो देखिएगा कि वोल्टेज हमारा चला जाएगा। देखिए चला गया। ठीक है, फिर से ऑन करते हैं। देखिए ये वोल्टेज आ रहा है, मतलब हमारा जो
प्री एम्पलीफायर सेक्शन से जो यहाँ पे सिग्नल आना चाहिए, वो सिग्नल हमारा बराबर आ रहा है। तो अभी तो इसमें साउंड बनना चाहिए, ठीक है। ये आईसी भी हीट नहीं हो रहा है, बंद हो गया है, मतलब ये आईसी हमारा पूरी तरह से ठंडी पड़ी है, पूरी तरह से ठंडी है। तो हमारा स्टीरियो में साउंड क्यों नहीं है? तो इसको चेक करने के लिए हमें ये प्री एम्पलीफायर हमारा ठीक है या नहीं, इसको चेक करने के लिए हम आपको दिखाते हैं क्या चीज़ का हमको उपयोग करना होगा, ठीक है। पहले हम इसमें एक पेन ड्राइव लगाते हैं। पेन ड्राइव लगा करके इसका जो है प्री एम्पलीफायर सेक्शन से जो ऑडियो बनना चाहिए, यहाँ से जो सॉन्ग बनना चाहिए, मतलब गाना बनना चाहिए, ये देखिए, ये मतलब रेडियो में है। यहाँ पे हम पेन ड्राइव लगा दिया, यूएसबी आ गया, यूएसबी प्ले हो गया, ठीक है। लेकिन इसमें साउंड नहीं है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, पहले हमको कोई भी एक होम थिएटर लेना है। ये हमने एक छोटा सा होम थिएटर ले लिया है। तो इसको हमें जो है ऑक्स लाइन में लगाना है, ठीक है। ये हमने ऑक्स लाइन ले ले, ऑक्स लाइन में लगा दिया। तो अभी देखना होगा इसमें ऑडियो है ही नहीं। ऑडियो आ रहा है, ठीक है। ये हमें ऑडियो मिल रहा है। तो इसका जो ऑडियो का कनेक्शन है, इसमें देखिए बेस ट्यूब लगाने के लिए 2 पिन दिया रहता है, ये दोनों, ठीक है। यहाँ से जो आउटपुट निकलेगा वो हमारा जो है प्री एम्पलीफायर से निकलता है। तो अगर प्री एम्पलीफायर में साउंड वगैरह मौजूद है तो हमारा इस दोनों पिनों में से ऑडियो निकलेगा, ठीक है। तो ऑडियो निकलेगा तो हमारा साउंड भी निकलेगा, देखिए। ठीक है, मतलब इसमें जो है प्री एम्पलीफायर में इसे जो ऑडियो बनना चाहिए वो हमारा बिल्कुल ओके है। हमारा जो इसमें प्रॉब्लम क्या है वो हम आपको दिखाते हैं। इसमें प्रॉब्लम होता है क्या, देखिए बढ़िया से चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे हमें ऑडियो आउटपुट बढ़िया से मिल रहा है, मतलब ये प्री एम्पलीफायर से ऑडियो बढ़िया से निकल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अभी हम इस होम थिएटर को बंद करते हैं और आपको बताते हैं इसमें क्या करना होगा। इसको हमने बंद कर दिया और इसको हटा भी दिया, ठीक है। अभी इसमें जो है ये वाला आईसी हमको चेक करके देखना होगा, चेंज करके देखना होगा, क्योंकि अगर ये आईसी सही रहता तो आईसी हमारा थोड़ा बहुत हीट होता, ठीक है। इसमें कोई हीट नहीं है, पूरी तरह से बर्फ़ की तरह ठंडा पड़ा है, ठीक है। तो ये आईसी को हम पहले चेंज करते हैं, उसके बाद देखते हैं हमारा स्टीरियो ओके होता है या नहीं। अगर ये आईसी हमारा चेंज करने के बाद भी नहीं होता है तो हमें क्या करना पड़ेगा वो भी हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और देखते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो पहले इसको हम इस आईसी को निकाल लेते हैं। पहले ये जो स्टीरियो है फ्रंट पैनल से इसको अलग कर लेते हैं, क्योंकि हमें इसका जो बोर्ड है इसको निकालना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। देखिए हम जो भी वीडियो बनाते हैं वो कोई फेक वीडियो नहीं बनाते हैं, जो भी वीडियो बनाते हैं नॉलेजफुल वीडियो बनाते हैं, क्योंकि हमारा जो वीडियो है वो आप देख करके कोई भी स्टीरियो आप खुद ही रिपेयर कर सको, ठीक है। तो हमारा चैनल में जो भी वीडियो हम आप बनाते हैं आपके लिए वो हम फेक वीडियो नहीं बनाते हैं दोस्तों, ठीक है। और कायदे से हम भी एक शॉप के ओनर है, बहुत सारे स्टीरियो हमारे पास आते रहते हैं, अभी भी पड़ा हुआ है, अभी भी कम से कम 10 स्टीरियो हमारे पास पड़ा हुआ है, रिपेयर होने के लिए आया है, ठीक है। स्टीरियो हमारे पास आते रहते हैं, जो भी स्टीरियो में क्या क्या प्रॉब्लम होता है कोई भी स्टीरियो में वो हम आपको बताते रहेंगे और आपको सिखाते भी रहेंगे। तो इस मदरबोर्ड को निकाल लेते हैं। यहाँ पे कुछ लगा हुआ है क्या, ये देखिए ये निकल गया है। तो
ये जो बोर्ड है इसको निकालने के लिए हमको जो है ये हीट सिंक से स्क्रू वगैरह निकालना पड़ेगा, तो हम इसको निकाल लेते हैं। तो दोस्तों देखिए हमने इसको बोर्ड में से इस चेज़िस को अलग कर लिया। तो ये हमारा बोर्ड है, इसका आईसी जो है हमको पहले रिमूव करना होगा और इसका जो आईसी हमें बढ़िया से निकालना होगा, ठीक है। तो पहले इसका आईसी हम निकाल के उसके बाद लगा के आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों देखिए हमने इसका आईसी निकाल लिया है और इसका नंबर देखिए 7388, ठीक है। ये हमारा कॉमन आईसी है, ये मार्केट में मिलता है, यही आईसी हम यहाँ पे लगा देंगे। तो पहले इसको जो साफ कर लेते हैं, इसका जो होल है सब साफ कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने इसका जो जितना सारा होल है एक एक करके हमने पूरी साफ कर दिया है। तो आईसी हमारा निकल चुका है। तो यहाँ पे हम नया आईसी लगा के देखते हैं स्टीरियो हमारा वर्क करता है या नहीं। अगर नहीं करता है तो हम इसमें क्या करने वाले हैं वो हम आपको दिखाएंगे। पहले आईसी को हमें चेंज करना पड़ेगा। कभी कभी क्या होता है इस आईसी से भी ये प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो हम पहले आईसी को निकाल लेते हैं। ये हमारे पास नया आईसी है, इसको हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं। अच्छी तरह से हमको इसका जितना सारा पिन है अच्छी तरह से बिठाना होगा। तो हम इसको बिठा के इसके बाद सोल्डरिंग करके आपको इसको दिखाते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे हमने सारे पिन को एक एक करके बढ़िया करके बिठा दिया है, ठीक है। तो अभी इसमें हम सोल्डरिंग करने वाले हैं, अच्छे से इसमें सोल्डरिंग कर देंगे। इस साइड भी सारा पिन निकल चुका है, ठीक है। तो अभी सोल्डरिंग कर लेते हैं। उसके बाद इसको हम लाइन दे करके इसका साउंड भी आपको सुनाएंगे, देखते रहिए। और प्रॉब्लम कैसे फाइंडिंग करते हैं वो हमने आपको बता दिया है। इस तरह का नॉलेजफुल वीडियो आपको हमारे चैनल में बहुत सारे मिल जाएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो मैं इसको सोल्डरिंग करके अच्छे से इसको साफ करके उसके बाद इसमें लाइन दूंगा और आपको साउंड इसका सुनाऊंगा, ठीक है। देखते रहिए। तो दोस्तों हमने अभी जो है इसका जो है जो भी स्क्रू वगैरह है इसका साथ में जो हीट सिंक के साथ में जो अटैच करने वाला प्लेट है इसको भी लगा लेते हैं, देखते रहिए। और किस तरह से स्टीरियो हमारा ठीक हो रहा है देखते रहिए, अच्छी तरह से वॉच कीजिए। टेस्टिंग करने की बारी है। तो अभी देखते हैं हम, ये हमारा पैनल हो गया, ठीक है। वही स्टीरियो है, वही पैनल है। तो इसको एक बार टेस्ट करते हैं। इसको हमने पैनल को अटैच कर दिया है, पावर केबल भी लगा देते हैं। ये हमने इसका पावर केबल लगा दिया, इसको स्टैंड बाय रिलीज करते हैं। देखिए यूएसबी, ठीक है दोस्तों। ये हमारा वोल्टेज भी चेक करते हैं एक बार। हमारा जो वोल्टेज क्या वोल्टेज अभी यहाँ पे है वो हम आपको दिखाते हैं कितना कितना वोल्ट है। यहाँ पे एक छोटा सा पिन है वो हमारा देखिए 4.2 वोल्ट, ठीक है। और इस तरफ का वोल्टेज हम दिखाते हैं 4.3 वोल्ट, मतलब दोनों वोल्ट हमारा सही हो चुका है। यहाँ पे जो वोल्टेज है म्यूट वोल्ट हमारा थोड़ा ड्रॉप हो रहा था, ठीक है। तो इसके वजह से हमारा स्टीरियो जो है ये आईसी जो है काम नहीं कर रहा था। तो अभी हमारा आईसी जो है बढ़िया से थोड़ा थोड़ा हीट हो रहा है, मतलब ये काम कर रहा है, ठीक है। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू।